कपिला पशु आहार का नया पेशकश कपिला सुपर 6 प्रीमियम रेंज 6 mm पैलेट में आया है। ये नया प्रोडक्ट है कपिला का। ये सेम कपिला का जो आता है बाईपास, सेम वैसे ही प्रोडक्ट है। इसमें भी 20% प्रोटीन और 3% फैट है। दाना जो बाईपास से छोटा है, 6 mm पैलेट में है। ये 6 mm का है। ये बाईपास से थोड़ा सा इजी रहेगा गलने में। जैसे वो आधा घंटा लगता है तो ये मान के चलिए 15 मिनट लगेगा। ये है कपिला का नया प्रोडक्ट सुपर 6।